Students, today we will move to the last chapter, that is 11th chapter, The Merchant of Venice. The Merchant of Venice is a play. It is written by William Shakespeare. But in this chapter, you are given the story of the play. So, let's start. The Merchant of Venice is one of the most famous play by William Shakespeare. Let us read the summary of the play and its sequence of main events. So we are just going to study the summary of the play. Antonio is a wealthy, respectable and popular man. Antonio jo hai, wo, he is a very wealthy and respectable man. He is a leading merchant of Venice. He is the merchant. He has many friends including Bassanio, who owes him a good amount of money. He has a friend called Bassanio who has to give him some money. He owes him some money. He wants to repay Antonio but is unable to do so. Now he wants to repay the money but he is not able to do so. However, Bassanio thinks that he may have found a way. Bassanio ko kya lagta hai? That he has found a way. He will need to borrow more money from Antonio. He tells Antonio that a young, beautiful, wealthy heiress lives in Belmont and he intends to win her hand by her hand in marriage. Now, Bassanio tells Antonio that a young, beautiful, wealthy heiress lives in Belmont. And he wants to win her hand in marriage. In order to impress her, he would like to appear as a wealthy suitor, like other suitors. Now he wants to be, look very healthy, a very wealthy suitor there. Antonio tells him that he would gladly lend him money, but is unable to do so as his merchant ships are still at sea. Now Antonio tells him that his ships are not with him. He suggests that Bassanio can borrow money from moneylender and use Antonio's good name as security for the loan. Now Bassanio ko wo kya kehta hai ki tum kisi moneylender se you can ask for money. At Belmont, Portia tells Nerissa, her confidant, that she is tired of the suitors and she wishes to be free of the obligation of her father's will. According to the will, she cannot choose her husband. She can marry only the man who chooses the correct casket from among the three casket of gold, silver and lead. One of the casket contains Portia's portrait, which had to be chosen to win her hand in marriage. So far, none of the suitors had any luck. So, there were three casket, aur agar koi teen casket mein se koi correct casket choose kar leta hai, to us suitor ke saath Portia ki shaadi ho jaane wali thi. तो पोर्शिया को जो था वो उसने खुद अपना सूटर नहीं चूज करना था, खुद अपना दूल्हा नहीं चूज करना था, बल्कि उसको ये कंपटीशन रखना था और जो भी उसको उसका करेक्ट कैस्केट उठा लेता है उसके साथ वो पोर्शिया शादी कर लेगी. सो पोर्शिया हैज नॉट लाइक्ड एनी ऑफ, अभी तक कोई भी सूटर ने सही कैस्केट नहीं चूज किया था. Portia has not liked any of them either. When Nerissa mentioned Bassanio's name, Portia says that he had impressed her on a visit to Belmont. Portia ko bhi Bassanio pasand tha. Meanwhile in Venice, Bassanio borrows 3,000 ducats from 3 months from Shylock. Shylock se Bassanio ne 3,000 ducats udhar le liye the. A rich Jewish moneylender, से. Shylock secretly hates Antonio and
फोरगोज द हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट ही यूजुअली चार्जेस। शाइलॉक ने ऑलरेडी उससे ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज कर लिया था। इंस्टेड ही डिमांड्स दैट इफ द डे ऑफ द पेमेंट फॉल्स ड्यू एंड द मनी इज नॉट रिटर्न्ड, ही मे कट ऑफ 1 pound ऑफ फ्लैश फ्रॉम एंटोनियस बॉडी। और उसने क्या एक कॉन्ट्रैक्ट किया कि अगर उसने सही टाइम पे पैसे नहीं लौटाए तो वो उसके बॉडी में से 1 pound ऑफ फ्लैश, उसका 1 pound फ्लैश मांस का टुकड़ा उसकी बॉडी में से काट लेगा। एंटोनियो एग्रीज ऑन दीज टर्म्स एज ही इज श्योर दैट हिज शिप्स विल रिटर्न अ मंथ बिफोर द ड्यू डेट। और एंटोनियो ने इसको इससे एग्री किया क्योंकि उसको पता था कि उसकी शिप्स जो हैं वो आ जाएंगी ड्यू डेट से पहले। लोरेंजो, अ क्लोज फ्रेंड ऑफ एंटोनियो एंड बेसेनियो, इंटेंड्स टू मैरी शाइलॉक्स डॉटर जेसिका। लोरेंजो की शादी शाइलॉक की डॉटर जेसिका से हो जाती है। दे लीव टुगेदर सीक्रेटली एंड दे शी डिस्गाइजेस हरसेल्फ एज अ बॉय व्हाइल डूइंग सो। और जब वो भाग जाती है वहां से तो वो अपने आप को दूसरे कपड़ों में डिस्गाइज कर लेती है। शी ऑल्सो कैरीज अ गुड अमाउंट ऑफ हर फादर्स ड्यूकेट। जो शाइलॉक की जो डॉटर है वो उसके अपने पिता के पैसे भी चुरा लेती है, विच एंगर्स शाइलॉक, जो जिससे कि शाइलॉक बहुत गुस्सा हो जाता है। ही डिसाइड्स टू टेक रिवेंज, वो भी अपना बदला लेने के लिए उतारू। देन बेसेनियो एंड ग्रेशियनो लीव फॉर बेलमोंट। पोर्शियट सेंड्स अवे टू सूटर्स, द प्रिंस ऑफ मोरक्को एंड द प्रिंस ऑफ एरगन, हु चूज द रॉन्ग कैस्केट। बेसेनियो चूजेस द लेड कैस्केट। बेसेनियो सही कैस्केट चूज कर लेता है। एंड इट हैज पोर्शियाज पोर्ट्रेट, और उसमें ही पोर्शिया का पोर्ट्रेट होता है। दे आर ओवरजॉयड एंड डिसाइड टू मैरी अलोंग द नेरेसा एंड ग्रेशियनो। नेरेसा और ग्रेशियनो की भी शादी हो जाती है और पोर्शिया और बेसेनियो की भी शादी हो जाती है। हु ऑल्सो वॉन्ट टू मैरी वन अनदर। सून बेसेनियो रिसीव्स अ लेटर फ्रॉम एंटोनियो बिडिंग हिम फेयरवेल एज हिज शिप्स हैव नॉट रिटर्न एंड शाइलॉक विल टेक अ पाउंड ऑफ फ्लैश। बेसेनियो रशेस टू वेनिस विद मनी दैट पोर्शिया गिव्स हिम टू रीपे शाइलॉक। बहुत जल्दी उसकी शिप्स भी वापस आ जाती हैं और वो पैसा वापस लौटाने जा ही रहा होता है कि शाइलॉक का भी लेटर आ जाता है कि आप आ जाओ। इन वेनिस शाइलॉक डजंट वांट द मनी बट इंसिस्ट ऑन टेकिंग अ पाउंड ऑफ एंटोनियस फ्लैश। शाइलॉक वेनिस में क्या कहता है कि अब मुझे पैसे नहीं चाहिए, मुझे तो फ्लैश ही चाहिए। द ड्यूक ऑफ वेनिस प्रिसाइड्स ओवर द कोर्ट ऑफ जस्टिस। बेसेनियो रिक्वेस्ट शाइलॉक टू टेक डबल द अमाउंट बट ही रिफ्यूजेस। बेसेनियो ये भी कहता है कि तुम दुगना अमाउंट ले लो बट शाइलॉक नहीं मानता। देन पोर्शिया डिस्गाइज्ड एज लॉयर। पोर्शिया क्या करती है, अपने आप को एक लॉयर बना लेती है। एंटर्स द कोर्ट विद नेरेसा हु इज ड्रेस्ड एज हर लॉ क्लर्क। नेरेसा जो है वो लॉ क्लर्क बन जाती है। और पोर्शिया आस्क्ड शाइलॉक टू बी मर्सीफुल। पोर्शिया क्या कहती है, पोर्शिया फिर केस लड़ती है और कहती है कि प्लीज थोड़ा सा दया मर्सी दिखाओ। बट ही विल नॉट लिसन, लेकिन वो मानता नहीं है। शी ऑफर्स 3 times द मनी लेंट बट ही रिफ्यूजेस। वो थ्राइस मनी वो करती है, उसको देती है पर वो नहीं मानता। देन शी कॉशियस शाइलॉक दैट ही कैन टेक अ पाउंड ऑफ एंटोनियोस फ्लैश बट नॉट अ सिंगल ड्रॉप। अब वो क्या कहती है कि आप फ्लैश तो ले सकते हैं लेकिन एक भी ड्रॉप ऑफ ब्लड जो है वो नीचे नहीं गिरना चाहिए। शाइलॉक क्विकली सेज दैट ही कैन टेक ट्रिपल अमाउंट ऑफ द मनी दैट हैड बीन ऑफर्ड। अब वो क्या कहता है कि नहीं नहीं मैं तो तीन गुना अमाउंट ले लूंगा,
बट पोर्शिया रिफ्यूजेस, बट नाउ पोर्शिया रिफ्यूजेस। फर्दर मोर शी ड्रॉज हिज अटेंशन टू द फैक्ट दैट शाइलॉक इज एन एलियन इन द वेनिस इन वेनिस एंड ट्राइज टू सीक द लाइफ ऑफ सिटीजन ऑफ वेनिस, और बल्कि उसका रिवील करती है कि वो वेनिस में एलियन है, वो ही डजेंट बिलोंग टू द टू वेनिस एंड ही बिलोंग्स टू समवेयर एल्स। सो ऑल हिज वेल्थ कैन बी डिवाइडेड बिटवीन दैट सिटीजन एंड द पब्लिक ट्रेजरी, और बल्कि उसकी जो जितनी भी प्रॉपर्टी है वो ट्रेजरी में जा सकती है। एडिशनली शाइलॉक ओन लाइफ इज इन डेंजर बिकॉज ऑफ वट ही ट्राइड टू डू, और उसकी खुद की लाइफ भी डेंजर में है क्योंकि जो भी काम उसने किया है। द ड्यूक डिसाइड टू स्पेयर शाइलॉक्स लाइफ, ड्यूक जो था, जो जज था, उन्होंने शाइलॉक की लाइफ को स्पेयर कर दिया। एट द एंड ऑफ द ट्रायल एंटोनियो इज गिवन हाफ ऑफ शाइलॉक्स मनी, एंटोनियो को आधी शाइलॉक की मनी मिल जाती है एंड द रेस्ट ऑफ इट टू द स्टेट, और बाकी जो मनी है वो स्टेट को चली जाती है, गवर्नमेंट को चली जाती है। एंटोनियो गिव्स हिज शेयर टू शाइलॉक्स डॉटर जेसिका, एंटोनियो उसका अपना शेयर जो है वो शाइलॉक की डॉटर जेसिका को दे देता है एंड हर हस्बैंड लोरेंजो लोरेंजो को दे देता है। शाइलॉक एक्सेप्ट ऑल द कंडीशंस एंड लीव द कोर्ट डिफीटेड एंड डिसहार्टेंड, शाइलॉक को कोर्ट डिफीटेड और डिसहार्टेंड छोड़ के जाना पड़ता है। द डिस्गाइज्ड लॉयर पोर्शिया एंड नेरिसा ऑल्सो लीव द कोर्ट इन हेस्ट, दे रीच बेलमोंट, वो दोनों बेलमोंट पहुंच जाते हैं पोर्शिया और नेरिसा। बेसेनियो ग्रेशियानो एंड एंटोनियो ऑल्सो रीच बेलमोंट एंड ऑल एंड्स हैप्पीली, और इट इज अ हैप्पी एंडिंग नाउ। एंटोनियो रिसीव्स अ लेटर इन्फॉर्मिंग हिम दैट थ्री ऑफ हिज शिप्स हैव अराइव्ड सेफली टू इन द पोर्ट, और एंटोनियो को क्या लेटर मिलता है कि उसकी शिप्स जो हैं वो सेफली पोर्ट पे पहुंच चुकी हैं। सो ऑल आर रिलीव्ड एंड हैप्पी, एवरीबडी इज हैप्पी। सो दिस वॉज द चैप्टर, इट वॉज अ वेरी इंटरेस्टिंग चैप्टर। नाउ यू हैव टू राइट द वर्ड मीनिंग्स इन योर नोटबुक एंड देन आई विल सेंड यू द क्वेश्चन आंसर्स। ओके, बाय बाय।